मिक्स फ्रूट है, मिक्स फ्रूट। जी भाई। कौन कौन से हैं इसमें? इसमें है कोलाची, खरबूजा, सेब और बनाना। बनाना, कोलाची, खरबूजा और बनाना। ये ग्रीन ग्रीन क्या है? अमरूद भी डाला है? नहीं नहीं, आज अमरूद नहीं डाला। आज अमरूद नहीं डाला। केले की बात। सामा भाई, ये फ्रूट्स आप रोज़ काटते हैं ताज़े ताज़े? जी भाई बिल्कुल। हाँ, सब कुछ ताज़ा माल है। देख लेना आप। ये बेहतरीन हो गया। पूरा दिन लगता है भाई, इतना सा फ्रूट का। पूरा दिन लगता है। जी भाई। धक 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 धक। मेरे याद आया। ये क्या है? ये है सवैया। सवैया? जो हम ईद पे खाते हैं, ईद वाले दिन जो हमारी मम्मा बनाती है। इजी अल्फाजों में बोला जाए तो फालूदा है। हाँ, यही सोच लो। सवैया जो है वो देसी वर्ड है ना यार। अब आपको पता है हमारी जनरेशन बर्गर है, बर्गर। कम डलिए, एक बार ऊपर दोबारा डलिए। सवैया। सवैया। क्रीम कौन सी है ये उसामा भाई? ये है क्लासिक की क्रीम, 1 kg वाली। क्लासिक फाइन क्रीम। मिक्सिंग हो रही है, मिक्सिंग। ज़रा चम्मच में उठा के दिखाएं। फुल गाढ़ा गाढ़ा माल है। ठीक है। तो टॉपिंग होगी भाई। अभी टॉपिंग होगी, सजाया जाएगा इसको दुल्हन की तरह। बिल्कुल बिल्कुल। ये क्या चीज़ है? ये है सीक्रेट एसेंस। सीक्रेट या सिगरेट? सीक्रेट। सीक्रेट मसाला, सीक्रेट एसेंस है, एसेंस। कौन सा है? वेनिला है? इसका ढक्कन बड़ा मुझे गंदा लगता है। चॉकलेट चिप्स आ गए, चोको चिप्स। नहीं सर यार, कपड़ा नहीं खराब करना है। पुराने लेने वाला, पुरानी अलमारी लेने वाला, पुराने फ्रिज लेने वाला, पुराने
भर देंगे इसको। ये कितने वाला पैकेट है? 100 100 वाला। ओनली 100। सामा भाई की स्पेशल फ्रूट चाट। अल्लाह की मेहरबानी है। अल्लाह की मेहरबानी तो है भाई। ₹100 सिर्फ। हंड्रेड। चाहे थैली में लो चाहे बॉक्स में लो। और देना जी आपने कोई और वो पकड़ी रहो कि डाल दो दही और मीठी ज़्यादा डालना दही और मीठी थोड़ी ज़्यादा ये प्याज टमाटर ज़्यादा डालना मसाला ज़्यादा डाल दिया आपने
और कम डाल दूँ? इतनी कम ना डाल देनी चाहिए। नहीं। ले लेते हैं। नहीं डालनी? हाँ, और मीठी चटनी डालनी बस। नमक डाल दीजिएगा हल्का सा ऊपर से, थोड़ा और डाल दें, एक्स्ट्रा डाल दें थोड़ा सा, हल्का सा बस। ये हमारे दोस्त भाई अजीज। ये 50 वाला। सामा सामा सामा। सेटिंग हो रही है, सेटिंग
सेटिंग सेटिंग आवाज़ जाती है, लोग समझेंगे मैं ऐसे बोलता हूँ भाई, ऐसे नहीं बोलता हूँ मैं, सेटिंग हुई है सेटिंग। बड़ी जल्दी चला भाई। चैन बताना